हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसे कि आप हमारे पास ये देख रहे हैं, हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर दोस्तों। तो इस एम्पली में दोस्तों ज़्यादातर फॉल्ट आ रहा है कि इसमें हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। हमने इसे काफ़ी ज़्यादा इसमें खोजबाज की थी और ये ठीक करने की कोशिश की थी इसमें, पर हमिंग की प्रॉब्लम हमारी ख़त्म नहीं हो रही। पर दोस्तों हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन लेके आए जिस तरह से आप अपनी हमिंग ख़त्म कर सकते हो दोस्तों 4440 में बहुत ही आसानी से दोस्तों। इसीलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करेंगे, वीडियो को बस छोटा ही बनाएंगे। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। और हम दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करें दोस्तों बिना किसी रुकावट के। जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, ये 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड है। और दोस्तों इसमें हमारे पास 012 का हमने इसमें ट्रांसफार्मर लगा रखा है दोस्तों। कोई हमारे पास 012 नहीं था, इसलिए 012 लगा दी दोस्तों। तो उससे हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर दोस्तों हमारा ये काम कर रहा है। पर उसमें एक प्रॉब्लम है, इसमें हमिंग आ रही है। तो हमिंग दोस्तों हम किस तरह इसकी ठीक कर सकते हैं वो आज की वीडियो में हम इसमें बताने वाले हैं दोस्तों। हमिंग ठीक करने से पहले आपको एक वायर लेना पड़ेगा दोस्तों। और इसका भी इसमें थोड़ा सा यूनिक है, थोड़ा सा अलग है इसमें दोस्तों। किस तरह से हम ये हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर है और इसकी दोस्तों हमिंग कमी ख़त्म करने के लिए आपको दोस्तों यहाँ पर ये दोस्तों एक डाइवोड दिख रहा है दोस्तों। आप देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पर आपको बढ़िया कर खरोच लेना है दोस्तों। ये दोस्तों हमने यहाँ पर खरोच लिया दोस्तों। और यहाँ पर आपको दोस्तों पेस्ट लगा के हल्की सी दोस्तों यहाँ पे सोल्डिंग करनी है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों हल्की सी दोस्तों सोल्डिंग करनी है इस तरह से दोस्तों। दोस्तों एक हमें वायर दोस्तों यहाँ लगा देना है दोस्तों। और दोस्तों आपको इस वायर को दोस्तों लेके आपको यहाँ पर जो आप देख रहे हो दोस्तों ने बॉडी अपनी खरोच के रखी है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों आपको साफ साफ दिख रहा हो। और दोस्तों इस वायर को दोस्तों हमको यहाँ पर लगा देना है दोस्तों। आपके दोस्तों इसकी जो हमिंग है दोस्तों 100% की हमिंग ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। पर इतना सा ही काम करना है दोस्तों। पर आपको यहाँ से डाइवोड से लेना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपकी जो हमिंग वगैरह है वो ऑटोमेटिक ही आपकी ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जो करना दोस्तों। और मैं इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ। मैं मानता हूँ कि ये बहुत छोटी सी कमी है और ये किसी किसी को ये मतलब बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है, डिस्टर्ब करती है दोस्तों जिसमें हमिंग आती है। वरना तो हमारा अच्छा खासा गाना बजता रहता है दोस्तों। हमिंग आने का बस दोस्तों यही रास्ता है। और हमिंग अब आपका कभी भी नहीं आएगी आपके एम्पलीफायर बोर्ड में दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद है दोस्तों, वीडियो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जो करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय दोस्तों।